जय हिंद दोस्तों। आज मैं बात कर रहा हूँ डीजल रेल इंजन कारखाना वाराणसी में, जो कि DLW हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। DLW भारत सरकार के द्वारा आपको इसमें ITI और नॉन ITI वाले के लिए अप्रेंटिस का मौका मिला है। दोस्तों आप लोग ध्यान से देखें, पूरी जानकारी कैसे सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखें, मैं पूरी जानकारी आपको बताऊँगा, ठीक है। और किन्हीं के मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करें दोस्तों, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आपके सामने देख सकते हैं, मैंने स्क्रीन के ऊपर शो कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा, ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 9/11 यानी कि 9/11 यानी 9 नवंबर को 4:45 तक है, ठीक है। और अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत 42वां बैच ITI एवं नॉन ITI के अंतर्गत निम्नलिखित ट्रेड पर अभ्यर्थी से अप्रेंटिस प्रशिक्षण हेतु ITI के लिए 300 सीट है, नॉन ITI के लिए 74 सीट है, ठीक है। और यहाँ पर दिखाता हूँ ITI के लिए कौन सा ट्रेड पर भर्ती होने वाला है। आप लोग देख सकते हैं, फिटर, कारपेंटर, पेंटर, मशीनिस्ट, वेल्डर एंड इलेक्ट्रीशियन। मशीनिस्ट सबसे बहुत बढ़िया पोस्ट है मुझे जहाँ तक लगता है तो, और फिटर भी बढ़िया पोस्ट है, और कारपेंटर और इलेक्ट्रीशियन ये सब बढ़िया पोस्ट है, ठीक है। ITI वालों के लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, 300 टोटल पोस्ट है। तो आप लोग जल्दी से जल्दी अप्लाई करें दोस्तों, ठीक है। और किन्हीं मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। और नॉन ITI वाले के देख सकते हैं, फिटर की वैकेंसी, कारपेंटर है, पेंटर है, मशीनिस्ट है, वेल्डर है और इलेक्ट्रीशियन है, ठीक है। वेल्डर में आपका G&E है, इसके बारे में मुझे नहीं पता दोस्तों, ठीक है। मैं सिर्फ वैकेंसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। टोटल 74 पोस्ट पर भर्ती होने वाला है। OBC, जनरल, ST SC जो भी हैं सभी लोगों के लिए वैकेंसी है, ठीक है। और आगे देख सकते हैं, रेलवे बोर्ड का पत्र ये दिया हुआ है, फुल सीट 9 यानी कि दिव्यांग के लिए, जो कि हैंडीकैप जिसको हम लोग बोलते हैं, फिजिकल हैंडीकैप जो भी हैं उनके लिए 9 सीट, और नॉन ITI में 2 सीट रिजर्व है, ठीक है। उनकी वैकेंसी कोई नहीं छाट सकता है। और भूतपूर्व सैनिक के जो हैं और ST ST OBC अभ्यर्थी का अनुबंधक और शेष सीटों के निवार्थियों को भरा जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं, अगर सीट अगर नहीं पूरता है, SC ST जो भी सीट कैटेगरी से नहीं पूरता है वो तो दूसरे कैटेगरी में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। यहाँ पर सब दे दिया गया है। और आरक्षण इसमें SC को 15%, ST को 7.5%, OBC को 27%, लेकिन जनरल वालों के लिए कुछ नहीं है। यहाँ पर देखते हैं ना, यही होता है, जनरल वालों के लिए कुछ नहीं है। हर एक जगह यही नियम बनाया गया है, जनरल को कुछ नहीं मिलने वाला है। आरक्षण फिल्म आपने देखा है ना, प्रकाश झा की फिल्म है आरक्षण, देख लीजिएगा आप लोग, बहुत बढ़िया फिल्म है। मैट्रिकुलेशन अथवा 10+2 प्रणाली में हाई स्कूल आपको 50% मार्क्स आना चाहिए, कम से कम 8/10/2018 से पहले आपका मैट्रिक पास होना चाहिए। ITI सीटों के लिए आपका 10+2 होना चाहिए, 50% मार्क अंक के साथ ITI के संबंधित ट्रेड में उत्तीर्ण होना आवश्यक होगा, ठीक है। ITI आपको किया हुआ रहना चाहिए। और उच्च शैक्षणिक योग्यता का कोई एडवांटेज नहीं दिया जाएगा। यहाँ पर जो आप लोग हायर क्वालिफिकेशन समझते हैं तो उसमें कोई आपको नहीं मिलने वाला है वरीयता। नॉन ITI के लिए एज की बात करूँ तो 15 से 22 वर्ष तक है, ITI वालों के लिए 15 से 24 वर्ष तक है, ठीक है। और SC ST के लिए 5 वर्ष की छूट है, पिछड़ा वर्ग के लिए 3 वर्ष की छूट है, और दिव्यांग के लिए 10 वर्ष की छूट है, ठीक है। ST SC के लिए 5 वर्ष, OBC के लिए 13 वर्ष, ठीक है। टोटल दिव्यांग के लिए छूट दिया गया है। दिव्यांग कोटा हेतु शरीर फिटनेस का मादक लोकोमेडिक सेरेब्रल इससे कुछ ज़्यादा है नहीं, ठीक है। और आगे बात करूँ चयन प्रक्रिया की बात करूँ तो इसमें न्यूनतम 50% मार्क्स से जिनका भी मार्क्स है उनको मेरिट बनाया जाएगा, ठीक है। जिनका एज ज़्यादा है उनको ऊपर रखा जाएगा मेरिट में, और जिनका मैट्रिक जिन्होंने पहले पास किया उनको ऊपर रखा जाएगा नॉन ITI में, ठीक है। प्रशिक्षण आपका 1 साल का होगा, यहाँ पर सब दे दिया गया है दोस्तों, ठीक है। और वाराणसी में आपका ऑनलाइन डेट ज़्यादा दिन बचा नहीं है, तो लोग जल्दी से ऑनलाइन करें। DLW अप्रेंटिस, DLWA अप्रेंटिस, ठीक है। इस पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और किन्हीं को कोई भी सवाल है कमेंट्स करें, ठीक है। तो बस एक छोटा सा वीडियो था दोस्तों, ठीक है। ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता हूँ, तो आप लोग जल्दी से देखें। और किन्हीं को कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।